छाती पर डोल दे मारे ये भी ड्राइवर है। अच्छा खूणो फ्री गाड़ी अरे हाथ दुखना है क्या? एक लमदार तू कभी ड्राइवर होने दी है एक लमदार हाथ दुखना है क्या? मारी मर्जी मारी मशीन को तुम साल ले यार जो चले तो घर आदमी है जो चले कर रहा सब पायलट है सबको एक पायलट है सब बड़े थोड़ा सा बोपाई से ट्रैक्टर मारो तो ये खुद ही गणा बोपाई था बिला मेंटेनेंस है क्यों मैं पहले थी ट्रैक्टर गणा तो गया बटे मतलब यूं कदी साले ट्रैक्टर ज्यादा मशीन नला मिस साल है अब साल थी पहले ये 12 साल लगे बड़ा बटन से क्या कोई जो चले बड़ा ज्यादा साल थी पहला तो यह मशीन टका लाया या 1.5 साल है तो अच्छा ये काम को नया नया आवे सही है कि नहीं और था कदी जावला ते खड़ देवड़े सामरा हैं रोज पासा वन पास जाओ अटेंड रो बना के अटेरी जाओ रात को अरे सुबह उठे नेटिस काम करना था टाइगड़े बहुत अच्छा पूछता ड्राइवर अरे हाथ दुखना है क्या? एक लमदार तू कभी ड्राइवर होने दी है एक लमदार हाथ दुखना है क्या? छाती पर डोल दे मारे ये भी ड्राइवर है। अच्छा खूणो फ्री गाड़ी बोले तो हमने गाड़ा था कैसा है? मारी मर्जी मारी मशीन को तुम साल ले यार ये वायरल वाला कतरा केला वर ये रावटे एक मिनट उतर लीजिए ये आ चुका है दोस्तों सोनालिका DI 740 और न्यू हॉलैंड तो गया है अब ये आया है अरे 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 और कैसे हीरो है पे अब शाम हो चुकी है इसलिए और ये और स्टंट कर दिया सोनालिका ने तो दोस्तों ये जा रहा है सोनालिका और अब जैसे भी जा रही है
जैसे भी ये थोड़ा ग्रीस कर रहा है आदमी। चलो दोस्तों, जैसे भी जा चुके हैं अब